إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تمام طرح کی تعریفیں اس اللہ حد وزل کے لیے لائق و ذبح ہے جو تمام جہان کو بنانے والا اس کو پالنے والا ہے. درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی علی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انک حمید مجید. ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. الحمدللہ ہم یہ ہفتے والی درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں. اس مختصر سے وقت میں اللہ کون ہے اس عنوان کے تعلق سے چند باتیں رکھنے کی کوشش کروں گا, اور اس کی وجہ بھی یہ ہے کہ آج کا جو دن, جو آج کی دنیا کی جو اکثریت ہے وہ ایک دن مناتے ہیں جس کو کرسمس کہا جاتا ہے, اور جس دن اس دن وہ اس چیز کی ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں, بدھائی دیتے ہیں, کانگریس کرتے ہیں ایک دوسرے کو. لیکن وہ چیز ایسی جس کے تعلق سے اللہ نے خود فرمایا کہ یہ مجھے گالی دینے کے برابر ہے, یعنی کہ کرسمس میری کرسمس وہ کہتے ہیں نعوذ باللہ, یعنی کہ اللہ نے بیٹا جانا اس کی مبارکباد دیتے ہیں, کیونکہ وہ جانتے نہیں کہ اللہ کون ہے. اور اللہ نے اپنا تعارف قرآن میں کئی جگہ کروایا, اور اللہ نے سب سے بہترین تعارف اللہ نے قرآن میں کروایا جو تقریباً ہم سب کو سورہ آتی ہے سورہ اخلاص سورہ نمبر 112, جس کے اندر توحید کا درس ہے. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ میں کون ہوں تو اپنے بارے میں بتایا. تو کسی بھی بارے میں جاننے کے لیے سب سے پہلی سیڑھی یہی ہوتی کہ ہم اس سے یہی پوچھتے ہیں کہ تم کون ہو, تو وہ تعارف اپنا کراتا ہے کہ میں یہ فلاں ہوں, میرا نام یہ ہے, فلاں جاب کرتا ہوں, یہ کام ہے, وہاں رہتا ہوں. یعنی سب سے پہلا تعارف انسان کراتا ہے کہ کون ہے, اپنا نام وہ بتاتا ہے. تو اللہ نے سب سے پہلا تعارف کروایا اس کا, وہ اس نے کہا کہ میں کون ہوں اس سورہ کے اندر. اور کئی لوگ تو اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ ان سے پوچھا جائے کون ہے تو وہ نہیں ہوتے, وہ بھی بتا دیتے, اور ہر شخص اس میں مفتلا ہے, کیونکہ وہ بولنے پر آتا ہے کہ میں کون ہوں تو اس کے بارے میں وہ اتنی بتا دیتا جو ہوتا بھی نہیں. اور ہم یہ دیکھتے بھی ہیں کہ کئی لوگوں کے نام چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں لیکن ان کے القاب اتنے بڑے ہوتے ہیں کہ پورا پوسٹر اس سے بھرا جاتا ہے, اپنا تعارف اس طرح وہ دیتے ہیں, اتنا بڑا تعارف دیتے ہیں کہ پورا پوسٹر اس سے ہو جاتا ہے, نام ان کا تھوڑا سا ہوتا ہے. تو تعارف کے اندر لوگ آگے بڑھ جاتے ہیں, گلو کر جاتے ہیں. تو سب کا اپنا انداز ہوتا ہے الگ الگ بتانے کا, اپنا تعارف دینے کا. تو اللہ کا بھی ایک انداز ہے, اور اللہ کی بات جو ہے کہ اللہ جب بتاتا ہے تو دنیا جو آدمی جھوٹ بولتا ہے اس کی بات بدل بھی سکتی ہے, وہ ہوتا نہیں وہ بھی بیان کر دیتا ہے, لیکن اللہ جب بتاتا ہے تو اللہ کی بات بدلا نہیں کرتی, اللہ کی بات بدلتی نہیں, چینج نہیں ہوتی ہے, کیونکہ وہ جھوٹ نہیں ہو سکتی, کیونکہ سب سے بہترین بات اللہ کی بات ہے. تو جب وہ کہتا ہے کہ میں کون ہوں تو ذہن میں ہم یہ بٹھا لیں کہ جب وہ کہتا ہے تو, یعنی وہ کہتا ہے کہ میں کون ہوں تو مان کے چلے کہ وہ اس کی تعریف خود کر سکتا ہے, اس کے علاوہ دنیا میں اس کی کوئی تعریف نہیں کر سکتا, جس کے تعلق سے اللہ نے خود قرآن میں فرمایا سورہ لقمان سورہ نمبر 31 آیت نمبر 27 میں کہ سارے جہان کے جتنے بھی جو پیڑ ہیں سب کی قلم بنا لیے جائے, وہ سارے سمندر کی ساحل بنا لیے جائے تو بھی تمہارے رب کی بڑائی تم بیان نہیں کر سکتے, یعنی اتنی وہ تعریف والا وہ رب ہے. تو اپنا تعارف وہ کراتا ہے, اور اپنا تعارف کرا رہا ہے وہ کس لیے کرا رہا ہے, وہ کس کے لیے, کہ تاکہ تمہارا خالق کون ہے تم جانو, تمہارا مالک کون ہے, تمہیں کس نے بھیجا ہے اور کیوں بھیجا ہے. تو تم اپنے خالق سے اگر ملنا چاہتے ہو, تم اپنے خالق سے اگر اس کو دیکھنا چاہتے ہو, اپنے خالق سے تم اگر محبت کرتے ہو, تو جتنے جوگیوں کے جو جوگ ہیں, یعنی وہ جو گاروں کے اندر جا کر سادھو مہاتما ہم دیکھتے ہیں جوگی, وہ اللہ کو تلاش کرتے ہیں, رب کو تلاش کرتے ہیں کہ وہ ایشور کون ہے. اور کئی جو ہے پہاڑوں میں تلاش کرتے ہیں, کئی خانقاہوں بنا دیتے ہیں اس کے اندر اس رب کو تلاش کرتے ہیں, اور
ये सारे लोग वो सबसे कहता है, वो सबसे कहता है कि तुम मुझे अगर ढूंढते हो मैं कौन हूँ, तो मैं गारों के अंदर नहीं हूँ, मैं गुफाओं के अंदर नहीं हूँ, मैं पहाड़ों के अंदर नहीं हूँ और ना मैं खानकाओं के अंदर हूँ। मैं कहाँ पर हूँ? अगर कई लोग अपनी ज़िंदगी इसमें गवा चुके उसको तलाश करने में, जंगलों के अंदर जाकर भटक गए, अपनी मर्जी से जहाँ चाहे गए, लेकिन वो अल्लाह कहता है कि मैं तुम्हें मिल सकता हूँ। कहाँ मिल सकता हूँ? तौहीद में मिल सकता हूँ। और इस सूरा को सूरह तौहीद भी कहा जाता है, सूरह इखलास सूरह तौहीद भी इसको कहा जाता है। तो वो कहता है कि तुम एक फरमान पर आ जाओ, वो नबी कहो, ए नबी तुम इनसे कहो कि कुल अल्लाह वहद, कहो कि वो अल्लाह एक है, उस जैसा कोई नहीं है, उसके बराबर कोई नहीं है और उसका कोई शरीक नहीं है, वो अकेला है, ना कोई उसका साथी है, ना कोई उसका वजीर है, ना कोई उसका हमसाया है, ना कोई उसका मददगार है, वो अकेला है, वो अकेला है। तो वो अल्लाह है और अल्लाह ने अपने लिए जिस हर्फ को चुना, अलीफ लाम हा, क्योंकि अरबी के अंदर कई अल्फाज जो होते हैं, लफ्ज जो होते हैं, तख्ती में हम देखते हैं तो कई लफ्ज ऐसे होते हैं जो एक नुक्ते के मोहताज होते हैं, उनको नुक्ता चाहिए तो हर्फ बनता है। जैसे ता है तो उस पर दो बिंदी होती तो वो ता, बा है तो उस पर बिंदी होती है तो बा है, जीम है तो उस पर एक नुक्ती होती है तो फिर वो जा हो जीम बनता है। लेकिन अल्लाह ने अपने नाम को चुना तो किसी ऐसे हर्फ, ये जो जो हर्फ अरबी के होते हैं उसके अंदर अगर नुक्ते होते हैं तो कमजोर हर्फ माने जाते हैं, और जिनके अंदर नुक्ता नहीं होता तो वो मजबूत हर्फ है। अल्लाह ने अपने नाम के लिए वही जो है हर्फ को चुना, अलीफ लाम हा, यानी अल्लाह। अल लगाया, अल उसके लिए खास के लिए कहा जाता है, जिसे हम कहते हैं कि द इंग्लिश के अंदर कि द चेयर, कि द माइक, यानी सिर्फ एक, तो वो अल उस लिख के लिए लगाया जाता है। तो अल्लाह ने वही अपने नाम के साथ में लगाया, अल लाम लाम हा अल्लाह, इस नाम से अपने को तारुफ दिया और हर किसी नुक्ते का मोहताज नहीं। उसी तरह अपने महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अल्लाह ने रखा मोहम्मद, उसके अंदर भी एक बिल हर्फ को ऐसा नहीं लाया जिसके अंदर नुक्ता हो, वो भी बिना नुक्ते के, यानी नुक्ते के मोहताज नहीं। इसी तरह अपना कलमा जो उसने कहा है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, तो वो सिर्फ वही जो अल्लाह के अंदर अल्लाह ने इस्तेमाल किया था अलीफ लाम हा, उसी को पूरा ला इलाहा इल्लल्लाह इससे एक लफ्ज भी जायद नहीं लाया, और अपना पूरा कलमा उसने इससे बना, यानी वो कमजोर हर्फ को भी नहीं लेकर आया उसके अंदर। वो अल्लाह है और वो अल्लाह, अल्लाह का नाम ये अल्लाह है ताकि तुम उससे मुझे पहचानो कि मैं कौन हूं। और कई जगह कुरान के अंदर फरमाया कि मैं कौन हूं कि अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाहुल कय्यूम ला तखुज़ सनातुन वला नौम लहू, यानी आयत कुर्सी, उसने उसमें भी कहा कि मेरे सिवा कोई मामूद बरहक नहीं है, मैं हमेशा जिंदा हूं, कायम रहने वाला हूं, ना मुझे नींद आती है, ना मुझे ऊंग आती है, और ना कोई मेरे जैसा है, और मैं जमीन और आसमान में जो कुछ है उसका मालिक हूं, मेरे सामने कोई सिफारिश भी नहीं कर सकता बिना मेरी इजाजत, और जो मैं जानता हूं उसका कोई हाथा भी नहीं कर सकता सिवाय इसके कि मैं उसको दूं, और मैं अल्लाह हूं। अपना तारुफ कराया, इतना तारुफ कराने के बाद में, सारी तारीफ के बाद में अल्लाह ने फिर क्या कहा, ला इकरा फिद्दीन कतबैना रुश्दहु मिनल गई, के दीन में कोई जबरदस्ती नहीं है, कोई दीन में कोई जबर नहीं है, मतलब इतना तारुफ कराने के बाद में कह दिया कि दीन में कोई जबरदस्ती नहीं है, क्योंकि हिदायत वाजे हो चुकी है, और जिसने अगर ईमान लाने के बाद इस मजबूत कड़े को अगर जिसने थाम लिया तो उसने एक मजबूत कड़ा थाम लिया जो कभी टूटने वाला नहीं है, ऐसा मजबूत जिसने कड़ा थाम लिया। अगली आयत में फरमाया अल्लाह ने सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 256 में, तो अब तो कोई पागल ही हो सकता है, कोई मजनून शख्स हो सकता है जो इस रब को छोड़ दे कि जो ये कहता है कि मैं कौन हूं, उसके बाद कहता है कि तूने मजबूत कड़े को थाम लिया। तो कलमा, इखलास और आयत कुर्सी इतनी वाजे है और इतनी रोशन है कि सुधरने के लिए काफी है, चाहे दुनिया का कोई भी शख्स हो वो सुधर सकता है इनको पढ़कर, इनको मानकर। तो अल्लाह कौन है? अल्लाह वली है। अल्लाह ने सूरह माईदा में फरमाया कि अल्लाह वली है, दोस्त है मोमिनों का, और किसका दोस्त है? जो ईमान लाते हैं उनका दोस्त है। तो क्या वो वली होने के बाद लोगों को अंधेरे में छोड़ देगा? कोई उसको अगर पुकारेगा तो क्या उसको वो नहीं देगा? क्या उसको अंधेरे से रोशनी में नहीं निकालेगा? उसने कई जगह कहा कि हमने तुम्हें रोशनी
अंधेरे से रोशनी की तरफ हमने तुमको निकाला, सीधे रास्ते की तरफ हम तुमको ले गए। तो वो अल्लाह कौन है सीधे रास्ते की तरफ ले जाने वाला? वो अल्लाह मोमिनों का दोस्त है। वो अल्लाह कौन है जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया, जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया और जमीन को ठहरने की जगह बनाया, जबकि हालांकि जमीन घूमती है, खुद भी घूमती है और उसके बाद दूसरी जगह के आसपास, सूरज के आसपास भी घूमती है, उसके बाद पूरी खला भी चलती है, लेकिन हमारे ठहरने की जगह बनाया, हमको उस पर उसने रखा। तो वो अल्लाह कौन है? वो अल्लाह जो जमीनों का बादशाह है, वो अल्लाह जो आसमानों का मालिक है, वो जो मालिक है सूरज का, वो जो मालिक है चांद का, जो मालिक है सितारों का, हर चीज का वो मालिक है, हर मखलूक का वो मालिक है, वो अंबियाओं का मालिक है, वो वलियों का मालिक है, यानी वो अल्लाह है। तो वो अल्लाह कौन है? क्योंकि आज तो हम देखते हैं कि वो सबका बादशाह है, मालिक है। आज हम देखते हैं कि आज तो मिनिस्टरों की बादशाह है, पार्टियों की, जो इंसानों को नजर आई, लेकिन ये धोखा है, ये धोखा है। वो इनको समझता है कि ये बादशाह थे, वो कयामत के दिन सारी जमीन उसके हाथों में लपटी हुई होगी और वो कहेगा कि सूरह गाफिल के अंदर, जिस तरह अल्लाह ने फरमाया गाफिल के अंदर, कि उस दिन सारी जमीन मेरे हाथों में लिपटी होगी, एक हाथ में मुट्ठी के अंदर जमीन और दूसरे में आसमान लिपटा होगा, और वो कहेगा कि आज किसकी बादशाह थे? सिर्फ अल्लाह की बादशाह थे। तो वो अल्लाह है। तो अल्लाह कौन है? जो तौबा को कबूल करने वाला है, जो मगफिरत करने वाला है, वो गुनाहों को माफ करने वाला है। उसके अलावा कोई भी बादशाह, चाहे कितना भी बड़ा क्यों ना हो दुनिया का, उसके अलावा कोई जो हमारी तौबा का कबूल नहीं कर सकता, हमें गुनाहों को माफ नहीं कर सकता, वो अल्लाह है। तो कोई माल किसी को माफ नहीं करवा सकता, किसी की फौज किसी को माफ नहीं करवा सकती, वो सिर्फ वो कर सकता है, वो सिर्फ वो कर सकता है। कोई किसी के चांदी और सोने के ढेर नहीं कर सकते, हीरे मोती के अगर किसी के पास खजाने हैं तो वो भी नहीं कर सकते। वो अल्लाह है जो मगफिरत करने वाला है। तो रात दिन अगर तुम गुनाह करते हो तो वो कहता है कि तुम मुझे पुकारो तो सही, तुमने 30 साल के गुनाह किए, एक बार तो मुझे पुकारो, 40 साल तुमने गुनाह किए, 50 साल गुनाह किए, एक बार पुकार को तो देखो मैं तुम्हें माफ करता हूं कि नहीं, पुकारो तो सही कि या अल्लाह हमसे गुनाह हुए तुम्हें माफ कर, तुम्हें माफ करूं। उसके अलावा कोई माफ करने वाला नहीं है। लेकिन वही जो रहम दिल, वो रहमान और रहीम है, तो वही वो जब पकड़ने में आता है तो फिर वो छोड़ता नहीं है, क्योंकि उसने जब पकड़ा, जिसको पकड़ा, फिरौन को जब उसने पकड़ा तो उसको कोई बचा नहीं सकता जिसको अल्लाह पकड़ ले। तो फिरौन को जब पकड़ा तो वो बच नहीं सका, हामान को जब पकड़ा, नमरूद को जब पकड़ा, कारून को जब पकड़ा, तो उनको बचाने वाला कोई नहीं था, क्योंकि जब पकड़ कर आता है तो वो फिर, और इनसे ये बड़े बड़े बादशाह हैं दुनिया के, आज जो बादशाह झंडे वाले बादशाह, वोटिंग के बादशाह, पार्टियों के बादशाह, ये बादशाह है। असल बादशाह अगर किसी को देखनी है तो इनकी बादशाह को देखिए, जो फिरौन की बादशाह थी, जिसने दुनिया के अंदर जन्नत जैसी चीज बनाई कि जन्नत, उन्होंने एक बाग बनाया, दावा किया कि ये जन्नत, ये उसने दावा किया। तो वो कि उसको देखो, जिस ये उसको भी हमने नहीं छोड़ा, ये बादशाह तो ये। कारून जिसके खजाने की चाबियां, खजाना उठाने के लिए नहीं, खजाने की चाबियां उठाने के लिए बड़ी बड़ी जमात लगती थी, खजाना नहीं उठा रहे, सिर्फ चाबी उठाने के लिए बड़ी बड़ी जमात लगती थी, तो वो बादशाह, उसको ने जब अल्लाह ने पकड़ा तो नेस्तो नाबूद कर दिया। नमरूद, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उसने सरेआम आग में जलाया, आग को इकट्ठा किया और उसमें जलाया, आज बोले कितना भी दुनिया का बड़ा बादशाह हो, दुनिया का सबसे बड़ा बादशाह हो, किसी को सरेआम आज भी ताकत नहीं रखता कि किसी आदमी को सरेआम आग में जला दे, क्योंकि पब्लिक आज बोलती है, आवाज उठाती है, अकेले में वो कर सकता है। तो ये वो बादशाह है जिनके लोगों के सामने किया, लेकिन बादशाह के सामने कोई मुंह नहीं खोल सकते। उन बादशाहों को उन्हें नहीं छोड़ा तो इन बादशाहों को क्या छोड़ेगा, इनके औकात भी नहीं उनके सामने। तो बादशाह देखनी तो उनकी बादशाह देखो जिनको अल्लाह ने नहीं छोड़ा, वो अल्लाह है। वो जब पकड़ने पर आता है तो एक लम्हा देर नहीं करता, एक लम्हा देर नहीं करता, मासूम बस्तियों को नहीं पकड़ता, लेकिन अजाब जब बढ़ जाता है, नाफरमान जब लोग हो जाते हैं तो फिर वो अजाब देता है, माल से अजाब देता है, औलाद से अजाब देता है, पानी भेज देता है। जिस तरह से हम देखें कि इस बार पानी, बारिश आई, लोगों ने किया अच्छी बारिश, मौसम विभाग ने किया कि इस साल बहुत अच्छी फसलें होंगी, लेकिन वो बारिश आई और हमारा मुल्क, आधा मुल्क बाढ़ में तबाह हो गया। चेन्नई के हालात हमने देखे, और ये किस वजह से? ये इस वजह से, जुल्म की वजह से अल्लाह पकड़ता है। गुनाह होते हैं लेकिन जहां जुल्म जब बढ़ जाता है तो अल्लाह को पकड़ लेता है, उस कौम को जुल्म जब बढ़ जाता है तो इंसाफ नहीं होता है। जैसे फिरौन,
फिरौन जब तक इंसाफ करता रहा, फिरौन के ताल्लुक से आता है कोई 400 साल से बादशाह कर रहा था, लेकिन जब तक उन्होंने जुल्म नहीं किया, जब तक वो इंसाफ करता रहा, अल्लाह ने उसको छोड़े रखा। लेकिन जैसे उसने जुल्म करना, बनी इसराइल पर जुल्म चालू किया, अल्लाह ने उसको पकड़ लिया। तो आज भी हम देखेंगे जुल्म की वजह से ये सारी चीजें अजाबात आती है, क्योंकि आज जुल्म इतना है कि बादशाह वजीर पर जुल्म करता है, वजीर अमीर पर जुल्म करता है, अमीर गरीब पर जुल्म करता है, हर तरफ हर शोबे के अंदर रिश्वतखोरी, सूदखोरी, हर तरफ जुल्म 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 सिर्फ जुल्म हो रहा है। तो ये जुल्म की वजह से फिर अल्लाह उसको पकड़ लेता है, क्योंकि इतनी बारिश हुई, लोगों ने देखा इतनी रिकॉर्ड बारिश, इतनी बारिश कभी नहीं हुई, अब तो फसलें ले लाएंगी, अब तो खूब माल और मता हमारे पास में आ जाएगा। लेकिन क्या हुआ, वो बारिश थमी नहीं, और सारे उसके अंदर देखिए तो आधा मुल्क हमारा उसके अंदर समा गया, बारिश के अंदर तबाह और बर्बाद हो गए। तो ये इबरत के लिए, और ये इबरत इसलिए कि सिर्फ ये थप्पड़ है हमारा, या अभी हमने तुमको मारा नहीं, सिर्फ हमने थप्पड़ लगाया, सिर्फ थप्पड़ तुमको हमने मारा है और अभी तो मार बाकी है। तो अल्लाह जुल्म करने वाला नहीं, लेकिन जालिमों को छोड़ने वाला भी नहीं। जालिम को जब पकड़ना पड़ता है तो इसे पकड़ता है। तो आज हम देखते हैं खयानत, जुल्म, रिश्वतखोरी, सूद, बदनीयती, रिश्तेदारी को तोड़ना, सिला रहमी नहीं बची। तो ये सब अल्लाह की अजाब को दावत देने की चीजें, कि लोग रिश्तेदारी को तोड़ देते हैं, तो ये अल्लाह के अजाब को दावत देना है। तो सब मनमानी करते हैं तो अल्लाह का गजब उन पर आता है, उसके जलाल से बेखौफ हो जाते हैं, बेखौफ, क्योंकि गुनाह करना एक गुनाह है। लेकिन बेखौफ होके गुनाह करना ये बहुत बड़ा जुर्म है। जैसे कुरान में अल्लाह ने फरमाया सूरह मुल्क सूरह नंबर 67 आयत नंबर 16, क्या आमीना तुम मनफिस समा, क्या तुम उस जात से बेखौफ हो गए जो आसमान के अंदर है, उससे तुम बेखौफ हो गए जो आसमान के अंदर है। यानी गुनाह करना तो छोटा है, लेकिन बेखौफ होके गुनाह करना वो बड़ा, बेखौफ होके गुनाह करना वो बड़ा है। तो आज हम देखते हैं कि बेबाकी से लोग गुनाह करते हैं, इंटरनेट, फहाशी, सारी चीजें आज मौजूद है, सब लोग देख रहे हैं, कर रहे हैं, उनको कोई गुनाह ही लगता, बेखौफ हो गए अल्लाह से कि हमें भी कोई देख रहा है, हमें कोई हिसाब किताब देना। तो बेखौफी का गुनाह ये बड़ा गुनाह है, गुनाह अपनी जगह है, लेकिन बेखौफ होके गुनाह करना कि कोई देख ही नहीं रहा है, हमें कोई पूछा ही नहीं जाएगा, तो ये बड़ा गुनाह है। तो आज हम देखते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लम ने फरमाया था कि मोमिन तो छोटे गुनाह को ऐसे समझता है कि जैसे कि पहाड़, क्योंकि छोटा सा गुनाह भी करता है तो समझता है पहाड़ है, लेकिन मुनाफिक ये होता है कि बड़ा गुनाह भी करता है तो ऐसा समझता है कि मक्खी थी, ये हटा, मैंने ऐसे किया और हट गई, मैंने हाथ हिलाया और ये हट गई। तो मुनाफिक तो ये समझता है, लेकिन मोमिन उसको पहाड़ समझता है। तो ये है कि अल्लाह से तुम बेखौफ हो गए, अल्लाह से बेखौफ हो गए हो, और हम चाहे तो तुम्हें जमीन में धसा दे, हमें कोई पूछने वाला नहीं, हमारे ऊपर कोई नहीं जो हमसे पूछे, हम चाहे तो हमें जमीन में धसा दे। तो आज बेवकूफ़ी फैल चुकी है, डरने वाला कोई नहीं बचा, डरते नहीं है लोग, वो तन्हाई में खास कर, यूं तो फिर भी आदमी चला जाता है, जमात के साथ नमाज पढ़ता है, दूसरों के सामने बात भी करता है अल्लाह से डरो, लेकिन तन्हाई के अंदर, तन्हाई में इंसान नहीं डरता, वहाँ उसकी पूरी बेवकूफ़ी हो गई। और ये अल्लाह के अजाब को दावत देना है, तन्हाई के अंदर इंसान अगर डर जाए, आंसू आ जाए उसके, कब कभी उस पर आ जाए, मैयत को देखे तो सोचे कि हाँ कल मेरी भी बारी है, मुझे भी जो है कब्र के अंदर अजाब होने वाला है, मुझे सवालों के जवाब देना है, तो वो जब सोचेगा तो होगा, वो नहीं सोचता, बेखौफ हो चुका है। तो ये अल्लाह को अजाब को दावत देना है, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लम के ताल्लुक से आता है कि आयशा रज़ियल्लाहु तआला फरमाती कि अल्लाह के रसूल सल्लम जब तेज और जोरदार हवा चलती तो अल्लाह के रसूल सल्लम दौड़ते, घबरा जाते कि कहीं अजाब तो नहीं, और मस्जिद की तरफ जाते, जबकि गारंटी थी कि जब तक किसी कौम के अंदर नबी या रसूल होता है वहां अजाब नहीं आता, गारंटी थी। अल्लाह के रसूल रहमत थे, वो अल्लाह के गजब को रोक के रखते थे, क्योंकि जहां रसूल होता है वहां अजाब नाजिल नहीं होता, लेकिन उसके बाद भी अल्लाह के रसूल खौफ खाते नहीं, ये कहीं कोई कौमे आद की तरह तो नहीं है कि तेज बादल आ रहे हैं, जैसे कौमे आद ने समझा कि बादल आए, चलो कितने साल से कैद साली थी, बादल आ गए, जब घटा छा गई तो उन्होंने कहा बारिश होगी, अब बारिश होगी, लेकिन जब बारिश हुई तो क्या हुआ, सुबह तक सबको नेस्त नाबूद कर दिया, सब खत्म हो चुका, जिस तरह हमने चेन्नई में देखा कि बारिश में सारा का सारा डूब गया, सब खत्म हो गया, लाखों करोड़ों का नुकसान, और अभी थोड़े वक्त पहले ही वहां पर तूफान भी आया, एक तो बारिश की मार, उसके बाद तूफान की मार, तो पूरा तहस नहस कर दिया। तो ये अल्लाह से बेखौफी जब इंसान करता है तो ये होता है।
तो अल्लाह कहता है कि देखो देखो और इससे तुम इबरत हासिल करो। अभी हमने तुमने कहते थप्पड़ लगाया, हमने पूरा जाप दिया नहीं, तो देखो और इबरत हासिल करो और खुद सुधरो, अपने घर वालों को सुधारो। इसे अल्लाह ने कुरान में फरमाया, सूरह 66 के अंदर अल्लाह ने फरमाया कि आयत नंबर 6 के अंदर कुअनफुसकुम अहलकुम नारा, ये ईमान वाला जो ईमान लाया होगा खुद को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ। क्योंकि तो गेहूं के साथ धुन भी पिस जाता है, आदमी खुद सुधरता है अगर उसके घर वालों को अड़ोस पड़ोस को नहीं सुधारता तो उसके साथ अजाब में वो भी डूब जाता है। लेकिन आज तो 99% हम देखते हैं कि बिगाड़ ही बिगाड़ है, 1% सुधार नहीं, सब दूर बिगाड़ है। तो खौफ हम खा जाए तो फिर जुर्म से बच सकते, बेखौफी का गुनाह बड़ा गुनाह है। तो अल्लाह कहता है कि जिस तरह से आज हम देखते हैं कि हमको मालूम ही नहीं, जैसे आज का जो दिन है तुम्हारे सामने हो रहा है, दुनिया भर के अंदर अक्सर लोग कह रहे हैं मेरी क्रिसमस मेरी क्रिसमस, नाउज बिल्ला, यानी कि अल्लाह ने बेटा जना उसकी मुबारकबाद दे रहे बेखौफी, और मुसलमान भी सुन रहा है उसको कोई खौफ नहीं है, वो उसके कह रहा है कहने दो, हमें को क्या मतलब, हमें क्या मतलब, हमको फर्क ही नहीं पड़ता उससे, हम जानना भी नहीं चाहते उसका माना क्या है, वो कह रहा है उसका क्या मतलब है, वो अल्लाह को गाली देना है लेकिन हमें भी कोई उससे मतलब नहीं, पेपर भी हमने पढ़ा हमें कोई वो नहीं, बेखौफी, कोई हमको पता ही नहीं चल रहा कि क्या हो रहा है। तो वो कहता है कि खौफ खा जाओ, और फिर आगे वो कहता है कि अल्लाह उस समत के वो बेनियाज है, वो कौन है कि वो बेनियाज है, उसको किसी चीज की जरूरत नहीं, किसी चीज की उसको हाजत नहीं, किसी चीज की हाजत नहीं है, लम यरीद वलम युलद, ना तो उससे कोई पैदा हुआ, ना वो किसी से पैदा हुआ, ना तो उसका कोई बाप है, ना कोई उसका बेटा है, ना उसकी कोई बीवी है, यानी उसको कोई खानदान ही नहीं, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, और उस जैसा कोई नहीं है, उसके बराबर कोई नहीं है, यानी वो तसव्वुर से अलग चीज है, क्योंकि कायनात की चीज नहीं है अल्लाह, तो हम हमारे तसव्वुर में ला नहीं सकते कि वो कौन है, वो कायनात की चीज ही नहीं है, तो दुनिया की चीज नहीं है। तो सारे मजहब दुनिया में उसने कह दिया कि मेरा कोई खानदान भी नहीं है, कि दुनिया के जितने भी जो मजाहिब है जो धर्म है तो उनके लिए माबूद का खानदान होना जरूरी है, उसके बिना उनका माबूद नहीं है, चाहे कोई सा ही मजहब। लेकिन अल्लाह ने साफ कर दिया कि ना तो किसी से पैदा हुआ, ना उसका कोई बाप है, ना उसका कोई बेटा है, ना उसकी बीवी, ना कोई उसको खानदान है, खानदान भी उसका नहीं है। तो जैसे यहूद ने कहा कि उज़ैर अल्लाह का बेटा है, इसी तरह ईसाइयों ने कहा कि ईसा अल्लाह का बेटा है, तो अल्लाह ने उस तसव्वुर को खत्म कर दिया है इस सूरा के अंदर कि उसका कोई खानदान ही नहीं है। तो इंसान ये समझता है कि खानदान हो तो माबूद हो सकता है, इंसान उसके कोई माबूद वजूद में भी नहीं आ सकता उनके हिसाब से, लेकिन अल्लाह इन सब से अलग है। और अल्लाह ने खुद अल्लाह के रसूल सल्लम से कह दिया, सूरह जासिया में अल्लाह ने फरमाया कि ए नबी कह दो इनसे कि अगर रहमान का कोई बेटा होता तो सबसे पहले उसकी इबादत में खुद करता, यानी वह साफ कर दिया कि मैं तो नहीं हूं। जिस तरह से आज मुसलमान बेटा तो नहीं कहते लेकिन सब कुछ उसके अलावा कह देते, बेटा नहीं कहते लेकिन सब कुछ कह देते हैं, तो वहां साफ कर दिया कि मैं तो नहीं हूं, और अगर होता तो सबसे पहले मैं उसकी इबादत करता, उसकी इबादत में करता। तो आज कितने मुसलमानों को मुसलमानों ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेटा तो नहीं कहा लेकिन बेटे को छोड़कर जो भी हो सकता है वो सब अल्लाह ने उसमें शामिल कर दिया, लेकिन वो अकेला है, वो हमेशा रहने वाला है, दुनिया तो फानी है, और वो जब फना नहीं होना तो उसको बेटे की क्या जरूरत है, बेटा तो उसको चाहिए जो फना होने वाला, तो उसको बेटे की क्या जरूरत है। तो आज जो है आज हम भी देखते हैं कि दुनिया की सबसे बड़ी नेमत इंसान क्या समझता है, औलाद, ये नेमत है सबसे बड़ी, इंसान भी ये समझता है कि सबसे बड़ी नेमत, और अगर किसी को औलाद ना हो तो उसकी बीवी को, उसके घर वाले, उसकी सास, उसके ससुर उसको तंग कर देते, उसका जीना मुहाल कर देते कि इसको कुछ नहीं हो रहा है, बांझ पड़ी है, इसको ना बेटा होता है, बेटियां बेटियां होती तो बेटा नहीं होता। तो ये नेमत, और आज इंसान सब इसी के पीछे, उसके ताल्लुक से तो अल्लाह ने कुरान में फरमाया सूरह शोरा सूरह नंबर 42 आयत 49 और 50 के अंदर कि अल्लाह वो जमीन और आसमान का बादशाह, वो जो चाहता है वो पैदा करता है, वो जिसे चाहता है बेटी देता है, जिसे चाहता है बेटियां देता है, चाहे मिला कर देता है, वो जिसे चाहता है नहीं देता है, बांध रखता है। वो कह दिया लेकिन उसके बाद भी लोग समझते नहीं, औरतों को तंग करते हैं। तो इंसान ये कि इंसान जमीन के अंदर जीता है, मरता है, जवान बचपना होता है, फिर जवानी आती है, फिर उसके बाद बुढ़ापा आता है, और उसके बाद मोहताज भी हो जाता है, हर चीज का मोहताज भी हो जाता है, और इंसान जानता है कि ये उसके जिंदगी के मुख्तलिफ मराइल है, इस तरह उसको जीना है,
बुढ़ापे में, बुढ़ापे के अंदर जैसे जकरिया अलैहि सलाम जब इतने बूढ़े हो गए, उनने अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह आले याकूब की कौम को कौन संभालेगा, मुझे एक बेटा अता कर, लेकिन मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, मेरे बाल सफ़ेद हो चुके हैं, मैं कमज़ोर हो चुका हूँ। लेकिन उसके बाद जब अल्लाह से दुआ की तो अल्लाह ने उनकी दुआ को सुना, याया अलैहिस्सलाम नाम के साथ भेजा। ये रसूलों की कई खासियत भी है कि अल्लाह ने नाम बताकर भेजा कि याया उनका नाम होगा, तो याया अलैहिस्सलाम को उन्होंने दिया। तो ये है कि अल्लाह से मांगे तो सही, वो देने वाला है अकेला, उससे मांगे तो सही। एक वाकया आता है कि एक बार कहस साली हुई, सारे लोगों को मैदान में जमा किया गया कि नमाज इस्तिस्का पढ़ी जाएगी बारिश के लिए। एक बच्चा वहां पर छतरी लेकर आ गया और इतनी कड़ाके की धूप हो रही, लोग आ गए इस्तिस्का की नमाज होगी, दुआ की जाएगी। वो बच्चा जब छतरी लेकर आया, छतरी लेकर खड़ा, तो बूढ़े शख्स ने पूछा कि बारिश नहीं हो रही, 12 साल हो गए तुम छतरी लेकर आए हो, ये क्या है? उन्होंने कहा कि हम अल्लाह से दुआ करने आए हैं, अब जब हम दुआ करके हटेंगे तो बारिश होगी, तो घर जाने के लिए छतरी तो चाहिएगी, नहीं तो हम भीग जाएंगे। ये बच्चे का, ये बच्चा दुनिया भी उन चीज़ों से पाक होता है, यानी उसका तसव्वुर के नहीं, हम दुआ करेंगे अल्लाह सुनेगा ही, बारिश देगा ही सही, यकीन। तो ऐसा यकीन करके अगर कोई मांगता है तो अल्लाह देता है, जैसे याया अलैहिस्सलाम को दिया। लेकिन वो अल्लाह सब देता है, लेकिन हमारा जो बचपन है, जवानी है, बुढ़ापा आता है, लेकिन बीमारी आती है, लेकिन ये है कि सारी चीज़ें इंसानी कमजोरी है, ये सारी चीज़ें इंसान में आना। लेकिन उसको औलाद की क्या जरूरत, ना वो बचपन उसका कुछ है, ना उसकी जवानी कुछ है, ना उसको बुढ़ापा आना है, ना उसको बीमारी आनी है, तो उसकी औलाद की जरूरत है क्यों? उसको औलाद हो ही नहीं सकती, वो तो हमेशा से है। तो जो हमेशा ऐसे है तो उसको किसी चीज़ की जरूरत नहीं है, वो हमेशा से है। तो अल्लाह ने जन्नत बनाई और कहा, क्या कहा, कि जो चाहे ख्वाहिश करो। कौन सी ख्वाहिश? कुरान के अंदर अल्लाह ने फरमाया, कौन सी ख्वाहिश? दिल की नहीं, नफ्स की ख्वाहिश। दिल की ख्वाहिश, दिल की ख्वाहिश हमेशा हलाल में होती है, नफ्स की ख्वाहिश हराम में होती है। अमूमन दिल हलाल होती है, लेकिन ये नफ्स की ख्वाहिश जो है वो हराम होती है। तो दिल, अल्लाह ने दिल नहीं कहा कि नफ्स से जो जो तुम मांगोगे सब तुमको दिया जाएगा, नफ्स से जो जो मांगोगे सब दिया जाएगा, और ख्वाहिश जन्नत के अंदर हर ख्वाहिश तुम्हारी पूरी की जाएगी, यानी नफ्स की ख्वाहिश। तो नफ्स की ख्वाहिश हराम होती है, तो अल्लाह ने वह सारी चीज़ें कि तुम अगर तुम वहाँ मांगोगे, दुनिया के अंदर शराब हराम है लेकिन वहाँ तुम्हारे हलाल होगी, दुनिया के अंदर जीना जीना करना हराम है लेकिन वहाँ पर अल्लाह तुम्हारे लिए खुद 70-70 से ज़्यादा हूरों को तुमसे ब्याह देगा, और दो आदम की बेटियाँ भी देगा जो उनसे भी ज़्यादा खूबसूरत होगी, ऐसी वो बीवियाँ, पाक बीवियाँ तुमको देगा जो हेज और निफाक सबसे पाक होगी। लेकिन दुनिया में तुम छोड़ दो, तुम जानते नहीं अल्लाह ने अपने हाथों से उनको बनाया, तराशा है। दुनिया के अंदर तुम जिनको देखते हो, फिल्म स्टारों को, इन मॉडलों को तुम देखते हो कि ये कितनी खूबसूरत है, किस तरह इनकी बनावट है, अल्लाह ने कहा कि हमने बनाया उनको हमारे हाथों से तुम्हारे लिए, तो तुम इनको छोड़ दो। उनके लिए जो दुनिया में छोड़ते तो आखिरत में उनको चीज मिलने वाली, लेकिन जिसने दुनिया, अल्लाह ने दो दिल नहीं दिए, एक दिल दिया है कि दो दिल नहीं दिए कि एक में दुनिया की ख्वाहिश रखे और एक के अंदर आखिरत की ख्वाहिश रखे, सिर्फ आखिरत की ख्वाहिश रखे तो उसको सारी चीजें जो दुनिया के अंदर उसको छोड़ देता है। तो यह है कि हर शख्स चाहता तो है, हर शख्स चाहता है कि औलाद हो, औलाद में भी लड़का हो, और लड़का होता है तो हमारे यहाँ तो यह भी होता है कि उसमें भी तफरीक करते हैं लोग, लड़का होता है तो पेड़े वो लड्डू, और लड़की होती है जलेबी नुकती मोइनी बांटते, उसमें भी फर्क करते हैं, अल्लाह की नेमत है दोनों। लेकिन ये है कि अगर लड़का ही अगर अफजल होता तो क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह औलाद लड़का ना देता? लड़के दिए लेकिन अल्लाह ने बचपन में फौत कर दिए। लड़कियों से आपको मोहब्बत थी, फातिमा रज़ी अल्लाह ताला से आप मोहब्बत करते थे, औरतों से आपको मोहब्बत थी, इसीलिए आप देखें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों को जो मकाम दिया, क्योंकि आपने इतनी बेवा मुतल्लका औरतों से निकाह किए। हमारे यहाँ तो ये नहीं होता, हमारे यहाँ तो ये होता है कि अगर कोई आदमी, अगर कोई लड़का ये कह दे कि मैं एक बेवा से शादी करना चाहता हूँ, तो घर वाले कहेंगे पागल हो गया क्या, तेरा दिमाग खराब हो गया, तेरे को लड़की नहीं मिल रही, बेवा से शादी, क्योंकि हमारा तसव्वुर खत्म हो चुका है, इस्लाम की जो तालीमात थी हम भूल चुके, तालीमात हम भूल चुके हैं। तो ये है कि बहरहाल बात यह है कि जन्नत में कोई औलाद नहीं है, क्योंकि ये इस ताल्लुक से है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक बार एक
अंसारी साहबा ने पूछा, जो मदनी साहबा थे और जो मुहाजिर थे जो मक्का से आए थे तो अमीम उन तिजारत करते थे, लेकिन मदनी साहबा जो थे वो खेतियाँ करते थे, तो उनको ये था कि अल्लाह के रसूल सल्लम मुझे बताइए जन्नत के अंदर मैं खेती कर सकूंगा कि नहीं। तो अल्लाह के रसूल सल्लम खेती की क्या जरूरत है, वहां पे तुम चाहोगे तुमको मिल जाएगा। तो बोले नहीं नहीं वो नहीं, अल्लाह के रसूल बताइए खेती होगी कि नहीं, बाकी सब वो सब मालूम है सब मिलेगा, खेती होगी कि नहीं ये बताइए। तो कहा हाँ हाँ खेती भी मिलेगी, तुम अल्लाह से मांगना तुम्हें खेती मिलेगी, बीज बोओगे वो फलसर काट लोगे, रुकना नहीं पड़ेगा, इंतजार नहीं करना पड़ेगा, इतनी जरखेज जमीन है जन्नत। तो वहां पर साहबा ने खेती तक के सवाल पूछे, लेकिन किसी भी साहबा ने ना कुरान में आता है ना हदीस में आता है ना साहबा की सीरतों में आता है, किसी भी साहबा ने सवाल किया हो कि अल्लाह के अल्लाह के रसूल ये बताइए कि वहां औलाद होगी कि नहीं, किसी ने नहीं पूछा। किसी एक साहबा के ताल्लुक से नहीं आता कि वहां किसी ने पूछा हो कि औलाद होगी कि नहीं, क्योंकि वो हमेशगी की जिंदगी है तो औलाद का एक जरूरत ही नहीं है वहां। जिसको हमेशगी की जिंदगी है तो उसको औलाद की वहां पर जरूरत नहीं है। तो दुनिया के अंदर उतार चढ़ाव है, वहां पर उतार चढ़ाव नहीं है तो बंदा पसंद ही नहीं करेगा कि उसके औलाद हो, क्योंकि ना उसका ना बचपन आना है ना जवानी आनी है ना बुढ़ापा आना है, कुछ आना ही नहीं है, तो फिर उसको औलाद की जरूरत क्यों, उसकी औलाद को जरूरत नहीं। औलाद होना कमजोरी है, औलाद होना कमजोरी है। तो ये बताने का मकसद ये है कि अल्लाह को औलाद हो ही नहीं सकती, क्योंकि औलाद होना है कमजोरी। अल्लाह ने खुद अपने ताल्लुक से फरमाया सूरह बनी इसराइल सूरह नंबर 17 आयत नंबर 111 के अंदर कि औलाद तो कमजोरी है और ये ऐब अल्लाह तो सारे ऐबों से पाक है। तो जब इंसान ही नहीं चाहता कि उसके औलाद हो जन्नत के अंदर, तो वो अल्लाह को कैसे तसव्वुर हम कर सकते हैं कि उसके वो औलाद रखता है, जिस तरह से आज हम देखते कि लोग इल्जाम लगाते, तो उसको औलाद हो ही नहीं सकती, औलाद कमजोरी है। तो बताने का मकसद ये है कि उसको औलाद हो ही नहीं सकती। जिस तरह से आज जो त्यौहार मनाया जा रहा है, ईसाई जो कह रहे हैं कि अल्लाह ने बेटा जना ना उस बिल्ला, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं हदीस कुदसी है कि अल्लाह खुद फरमाता है, अल्लाह खुद फरमाता है, अल्लाह के रसूल रावी उस हदीस के वो कहते हैं कि लोग मुझे गाली देते हैं, तो उनका अल्लाह तुझको गाली देते हैं, कैसे गाली देते हैं, कि वो कहते हैं कि अल्लाह ने अल्लाह का बेटा है और ये तेरे रब को गाली देने के बराबर, और वही आज हो रहा है, लोग ये रब को गाली दे रहे हैं और ये हम सुन रहे हैं, हमें कोई वो भी नहीं होता। क्या अगर किसी के माँ बाप को कोई गाली दे, ये वो भी है कि हम टटोले अपने आप को कि किसी के माँ बाप को कोई गाली दे, वो आदमी कैसा भी हो कितना भी कमजोर हो लेकिन उसके माँ बाप को गाली दी जाएगी तो क्या, अगर वो सामने वाला कितना भी ताकतवर हो पहलवान हो तो कम से कम शिकन तो उसके चेहरे पर आनी चाहिए, नहीं तो पागल है वो आदमी जिसको माँ बाप को उसके सामने गाली दे और उसके गुस्सा उसको ना आए, कम से कम गुस्सा उसको ना आए, तो वो शख्स अगर नहीं होता तो पागल है। तो आज हम देखते हैं कि जो रब हमसे हमारी माओं से करोड़ों गुना ज़्यादा मोहब्बत करता है, हम करोड़ों गुना ज़्यादा उससे मोहब्बत का दावा करते हैं, लेकिन उसके बाद भी फिर लोग गाली देते हैं और हमको कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता कि उसको लोग गाली देते हैं, तो गाली देने के बराबर है। और हम उनसे दोस्ती बढ़ाते हैं, आज हम नहीं देखते उनके रस्म और रिवाज, उनका जो जन्मदिन बर्थडे बनाने का सिस्टम हमारे इसमें दाखिल हो चुका है, मुसलमान उसको आगे बढ़ कर मनाते हैं। और अल्लाह ने तो कुरान में फरमाया सूरह माईदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 51 के, जो अगर उन जैसा काम करे तो उन्हीं में से है, उन जैसा ही वो। और यहाँ तो आज फैशन उनका होता है कि वो देखा जाता है कि उन्होंने क्या पहना, क्या फैशन उधर से आया, ईसाइयों ने क्या फैशन दिया वो हम पहनेंगे, वो चश्मा कैसा वो उन्होंने पहना, उन्होंने कैसे स्टाइल के बाल रखे, कैसे कपड़े पहने, कैसे जूते पहने हम वो पहनेंगे, तो सारी चीजें तो उनके जैसा अगर हम करते तो ये तो उन्हीं के जैसा बनना है। और यहाँ तक तो है कि लोगों का अगर एक बच्चा गोरा चिट्टा अगर भूरा हो जाता है तो लोग कहते हैं तो अंग्रेज जैसा है, यानी मुशाबियत में हम वहां भी पीछे नहीं है, वहां पर उससे मिलाने की कोशिश करते कि ये तो अंग्रेज जैसा बच्चा है, देखो मेरा भूरा गोरा बच्चा। तो इतनी हमको कुछ वो फर्क ही नहीं पड़ता कि वो अल्लाह को गाली देते हैं, लेकिन हमको कोई इससे इतनी बेगैरती हो चुकी है आज कि कोई गाली दे लेकिन ये है कि हम हक बताने को तैयार नहीं कि वो अल्लाह एक, उसकी कोई औलाद नहीं हो सकती। और उसके बाद क्या हुआ, यहूद ने ये किया, ईसाइयों ने ये किया, मुसलमानों ने किया, मुसलमान भी ग्लू के अंदर हद तक आगे बढ़ गए। और अल्लाह ने कुरान में फरमाया सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 171 के अंदर कि या अहले किताब ला तगलू फी दीनकुम, के अहले किताब
दीन में गुलू ना करो, हद से आगे ना बढ़ो, जितना बताया गया उतना करो, उससे आगे तुम ना जाओ। गुलू क्या है? अल्लाह के रसूल ने गुलू यह है किसी चीज को उस मकाम से हटाकर उस दूसरे को उसके मकाम पर बिठा देना, ये गुलू यानी हद से आगे बढ़ जाना। तो गुलू ना करो, हद से आगे ना बढ़ो, जिसका जो मकाम है उस मकाम को वहां पर रहने दो। ये नहीं कि आप प्रिंसिपल की जो है चेयर पर चपरासी को लाकर बिठा दें, ये उसके मकाम पर बिठा देना है। तो अल्लाह का जो मकाम है वो अल्लाह का मकाम है, मसीह का जो मकाम है वो मसीह का है अलैहिस्सलाम, तो उसको वहां पर रहने दो और गुलू ना करो। और वही कहो कि वला तकुलु अल्लाह इला हक, कि वही बात कहो जो हक है, हक के अलावा कुछ ना कहो, जो हक है वही बात कहे कि वो ईसा अलैहिस्सलाम उसके नबी हैं, तो उसके नबी और रसूल कहो, झूठ ना गढ़ो और उसको मसीह और रसूल कहो, रसूल कहो, और इसी जात में कोई शरीक नहीं है, उसकी जात में कोई शरीक नहीं है। वो यही कहा कि रुक जाओ, वो पाक है, सुबहान है इन सब चीज़ों से, कि उसके कोई औलाद हो, वो जो कुछ है सब कुछ उसी का है, सब कुछ उसी का है। वह कफा बिल्ला है वह किला, कि वो अकेला है, वो अकेला ही काफ़ी है सारे के लिए, वो अकेला ही वो काफ़ी है। तो सारी मखलूक को ये है, सारी मखलूक उसकी इबादत करती है, सारे अंबिया उसकी इबादत, फरिश्ते उसकी इबादत करते हैं। तो ये है कि वो उसकी इबादत में इंसान को शर्म क्यों आती है, ये बात समझ में नहीं आती कि सारी जब अंबिया, सबको मालूम है कि अंबिया उसकी इबादत करते थे, फरिश्ते उसकी इबादत करते, हर जो है मखलूक उसकी तस्बीह बयान करती है, उसके बाद उनको शर्म महसूस होती है कि एक अल्लाह की इबादत करे, उसको वो शरीक करते हैं, क्या वो आखिरत में क्या जवाब देंगे कि क्यों शरीक किया गया उसका। ये सारी मखलूक तो उसकी इबादत करती थी। वो अल्लाह के रसूल सल्लम ने फरमाया, सही बुखारी की रिवायत है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि ईसाइयों ने ईसा को अल्लाह का बेटा करार दिया और गुलू किया, तुम मेरे बारे में गुलू ना करना, तुम मेरे बारे में गुलू ना करना, उसकी जात में मुझे शरीक ना करना, तुम कहो कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, उसका बंदा, उसका बंदा हूँ, बंदा हूँ, उसका बंदा हूँ मैं, तुम उसे सिर्फ उसका बंदा कहना, उसका रसूल उसका बंदा कहना। इस तरह अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अल्लाह लहू यहूद और नसारा पर लानत करे कि उसने अपने अंबिया और नेक लोगों की कब्रों को सजदेगा बना लिया, मस्जिद उनको बना लिया। तो ये है कि उन्होंने नेक लोगों को बना लिया, और तो तुम ऐसा ना करना, मैं अल्लाह का बंदा हूँ तो तुम मुझे अल्लाह का बंदा रहने देना, क्या रहने देना, अल्लाह का बंदा। और अल्लाह के रसूल सल्लम रातों को जाग जाग कर इबादत करते, बिलाल रजीनो ताला ने देखा कि अल्लाह के रसूल सल्लम आप क्यों इतनी इबादत करते हो, आपके पैर सूज जाते हैं, क्यों करते हो? तो अल्लाह के रसूल सल्लम ने फरमाया कि क्या कई कई बार तो ऐसा होता है कि ईशा की नमाज से लेकर फजर तक इबादत करते। बिलाल रजीनो ताला रहा नहीं गया कि क्यों इतनी मशक्कत करते हो, आप तो पाक हो, आपके लिए तो आला मकाम है, क्यों करते हो? तो अल्लाह के रसूल सल्लम ने कहा कि मैं अल्लाह का शुक्र गुजार बंदा ना बनूं, बंदा ना बनूं, बंदा ना बनूं, बंदा, क्योंकि बंदा कहने में मेरी बड़ाई है, मेरी शान है, उसका रसूल है उसका बंदा कहो, उसके साथ मुझे शरीक ना कहो। इतनी जगह कई हदीसों में आता है कि मुझे बंदा कहो। तो मुसलमानों ने बेटा तो नहीं कहा, लेकिन बाकी जो कुछ था सब सब कह दिया, जो कुछ बचा था बेटा छोड़कर सब कह दिया, सब कुछ अल्लाह के साथ में कर, जिस जिस से रोका उसको सब मुसलमानों ने इख्तियार कर लिया कि नमाज पढ़ने के कहा कि हम नहीं पढ़ेंगे, सूद नहीं खाओ तो कहा कि हम तो खाएंगे, हर जो जो भी चीज़ जिसको मना किया, फाशी शिर्क, तो वो सारी चीज़ें मुसलमानों ने आज कर दी है, सब किया, सब किया, इस बात से गाफिल हो गए कि अल्लाह उनको देख रहा है। जो कातिबीन किरामन कातिबीन उन्होंने बिठा रखे, वो हर चीज़ को लिख रहे हैं, उससे गाफिल हो गए, वो लिख रहे हैं, वो बेखौफ हो गए, जैसे इतना बेखौफ हो गए कि जैसे मकड़ी एक जाला बनाती है घर के, घर का मालिक देखता रहता है, रोज आता है देखता कोने में जाला, एक दिन थोड़ा होता है फिर बढ़ता है, फिर बढ़ता है, फिर बढ़ता है, एक दिन देखता है इस पर बहुत सारी मक्खी मच्छर इसमें जमा हो गए, धूला भी बहुत जम गया, अभी बेकार लग रहा है, उठता है एक झाड़ू मारता है सब साफ। तो वो अल्लाह है, वो भी सब देख रहा है, एक दिन जब वो देखेगा कि हद से बात आगे बढ़ गई, एक झटका देगा सारी कायनात को खत्म कर देगा। अभी वो ढील दे रहा है, ढील दे रहा है, ढील दे रहा है, वो देख रहा है, तो वो देख रहा है हम सबको। तो ये है कि हमको ये देखना कि अल्लाह सब देख रहा है, तो हम भी देख रहे हैं, लेकिन ये है कि हम किसी तक बात को पहुंचाने के अंदर हमको सब अपने काम से मतलब, हमें वक्त नहीं है, सिर्फ घर, हमारा घर, हमारा बीवी, हमारे बच्चे, हमारा काम, जबकि लोग कहाँ कहाँ तक पहुंच गए। कोई कहता है कि वो अल्लाह के रसूल सल्लम नूर है, अल्लाह ने अपने नूर से पैदा किया, तो हमको कोई फर्क नहीं पड़ता, नाउज़ बिल्ला। कई लोग कहते हैं कि नहीं मेराज पर गए तो वहां तो एक आईना था और वहां तो अल्लाह,
जब अल्लाह के रसूल सल्लम गए तो वहां पर भी वो ही थे, और जब मदीने में आ गए तो मुस्तफ़ा हो गए। तो लोग यहां तक वो कह रहे, कोई कहता है कि लेकिन हम बेटे हैं, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता है, कोई बेटा बना चाहे कुछ करे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ रहा। कि वो खाली के कायनात को, खाली के कायनात को वो लोग गालियां दे रहे हैं। तो दीन के अंदर ये है कि हमारा काम है, क्योंकि मेरा काम है पैगाम पहुंचाना, किसी के दिल में बिठाना मेरा काम नहीं है। तो मैं आप तक पैगाम पहुंचा रहा हूं कि हम क्या कर रहे हैं, ये सब लोग कर रहे हैं, गालियां दे रहे हैं अल्लाह को, हम क्या कर रहे हैं। तो दीन के लिए कि हमको पैगाम पहुंचाना कि हमारी जिम्मेदारी नहीं है, हमारी जिम्मेदारी नहीं है। कि सदियों से शिर्क है, सदियों से शिर्क होता आ रहा है, लोग तो मासूम है, गुमराह है, लेकिन पूछा उनसे जाएगा जिसको अल्लाह ने हिदायत दी, उनसे पूछा जाना है। वो तो मासूम है, गुमराह है, उनको तो मालूम नहीं, तो पूछा उनसे जाना है जिसको अल्लाह ने हिदायत दी है। तो हमसे पूछा जाना है, वो पूछा जाना है, क्योंकि आज लोग क्रिसमस मना रहे हैं और अल्लाह का बेटा करार दे रहे हैं, लेकिन हम कुछ नहीं किया। क्या किया हमने? अपने आप से सोचे, अपने दिल पे हाथ रख करके हमने क्या किया? कुछ किया कि किसी को हमने बताया, कहीं दावत पहुंचाई कि ऐसा नहीं है, किसी को समझाया, गलत फहमी चाहे दूर करी? नहीं किया। क्योंकि लोग अभी जैसे हुआ, अभी अल्लाह के रसूल सल्लम मिलाद बनाए गए, उसके अंदर लोगों ने इतना शिर्क किया, हमने क्या किया? हम तो हमारे काम से फुर्सत नहीं, जो चाहे वो लोग करें, हमें कुछ नहीं करना, हम कुछ नहीं। जबकि लोग है जो इतना कर रहे हैं कि नहीं, हुजूर मिलाद मना रहे हैं, वहाँ कुर्सी रखती, बाकायदा कुर्सी रखी जाती है कि हुजूर आएंगे, तशरीफ लाएंगे, यहाँ पर बैठेंगे, यहाँ पर आएंगे, इनके यहाँ पर आएंगे जिनका कुछ पता नहीं। शिर्क और बिदत के अंदर मुफ्तिला है, उसके अंदर आलू तो खाक आलू धो चुके हैं, और कहते हैं कि यहाँ पर अल्लाह के रसूल सल्लम आएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लम वहाँ नहीं आए जब उनके चहीते नवाज से हुसैन रज़ी अल्लाह को कत्ल कर दिया, कि हुसैन रज़ी अल्लाह से ज़्यादा इनसे मोहब्बत करते अल्लाह के रसूल सल्लम, इनके यहाँ पर आएंगे, वहाँ पर नहीं आए और इनके यहाँ पर आएंगे। तो नवाज से रसूल से लोग इनको लोगों को ज़्यादा चाहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लम। क्या लोगों का तसव्वुर हो चुका है? मदीना के अंदर 63 हिजरी के अंदर हर्रा का वाकया हुआ, 3 दिन तक मस्जिद नबवी के अंदर अजान नहीं हुई, नमाज नहीं पढ़ी गई, कत्ल गारतगिरी होती रही, क्या अल्लाह के रसूल सल्लम वहां नहीं आए? उमर रजी अल्लाह ताला, उस्मान रजी अल्लाह ताला, अली रजी अल्लाह ताला को शहीद कर दिया, कि अल्लाह के रसूल सल्लम वहां नहीं आए, वहां होते हुए भी नहीं आए, और यह तसव्वुर किया जाता है। तो यह है कि आज हमको कोई फर्क नहीं पड़ता, लोग कहते रहे करते रहे, लेकिन हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। दीन की यह है कि बस लोग मर्तबा गिराते जा रहे हैं, अल्लाह और उसके रसूल की इज्जत को पामाल कर रहे हैं, लेकिन यह है कि नहीं, तातारियों ने इतने लातादार मुसलमानों को कत्ल किया, लेकिन वहां पर भी यही कि अल्लाह के रसूल सब नहीं आए और यहां पर आएंगे हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश के अंदर। तो यह तसव्वुर है, लेकिन हम हमारे हिसाब से बैठे हुए, हम बताना नहीं चाहते लोगों को, क्योंकि हम दावत, हमको लगता ही नहीं कि जरूरत ही नहीं है। तो हमारी जिंदगी का मकसद ये होना चाहिए, कलमा है तौहीद, ये हमारी जिंदगी का मकसद है, क्योंकि साहबा की पूरी जिंदगी इसी तात के अंदर गुजारी है। और अबू जर गिफारी और आस रजी अल्लाह ताला जब आखिरी वक्त में पूछा गया तो क्या ले जा रहे हो, तो उन्होंने कहा कलमा है तौहीद, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये ले जा रहा हूँ सिर्फ, लेकिन हम वो छोड़कर सब चीज ले जाने के लिए जमा उसको कर रहे हैं। लोग अल्लाह को गालियां दे रहे हैं नऊज़ुबिल्लाह, लेकिन हम किसी तक नहीं पहुंचा रहे। तो यह है कि कलमे की अजमत को हमको पहचानना है, कलमे की जो अजमत है उसको पहचानना है, इसी पर जीना है, इसी पर मरना है। तो असल जिंदगी है इस्लामी जिंदगी, ये हमको करना है। तो यह कि अल्लाह उसके रसूल की जो है इज्जत पामाल ना हो हमारे सामने, क्योंकि ये जिंदगी ईमान की जिंदगी है, ईमान की जिंदगी है। तो हमारे सामने कम से कम ना हो, क्योंकि नाम के तौहीद परस्त ना बने सिर्फ, कि नाम के तौहीद परस्त कि बस इज्जतें पामाल हो रही, हम कुछ ना करें, कि नहीं हम तो तौहीद परस्त हैं, हम तो तौहीद परस्त हैं। तो तौहीद नहीं है, दोगलापन है, ये तौहीद नहीं है ऐसी कि अल्लाह को कुछ भी कहे और हम हमारा मुंह भी ना खोले, तो ये तो फिर दोगलापन है, ये मुनाफिकत है। क्योंकि हमें दर्द नहीं है, हमें दर्द नहीं है कि कोई भी कुछ कह रहा है, जो चाहे जो नूर कहता है, कोई चाहे जो कुछ सिफात में शामिल कर देता है, कोई अल्लाह का बेटा करार दे देता है, कुछ भी कहता है, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो दर्द हमारे अंदर नहीं बचा, तो ये कोई तौहीद परस्ती नहीं है, दोगलापन है अपने आप की, हम जो इस्लाह करने की कोशिश करें। क्योंकि इसके अंदर ये नहीं कि हर आदमी सिर्फ इसमें लगा हुआ है, कि नहीं कोई आदमी शिर्क कर रहा है उससे कोई उसको मतलब नहीं। हर जमात, जैसे कुरान में अल्लाह ने खुद फरमाया कि हर गिरोह खुद अपनी जो जमात को लेकर मग्न है उसके अंदर, कि हम जो कर रहे हैं वो सही है।
तो उसमें लगे हुए हैं जिसके लिए सालों से लड़ाई होती रही। पहले भी यही हुआ जब इस्लाम का गलबा था, इस्लाम पूरी दुनिया में फैला हुआ था, लेकिन उसके बाद जब एक उन्होंने छोड़ दिया और वो अंदर मुनाजरेबाजियों में लग गए, चंगेज खान आ रहा उनका, वो जो है अंदर वो मुनाजरे कर रहे हैं कि हनफी हक पर है, कि माली की हनफा के हक पर है, कि शाफी हक पर है, उसके मुनाजरे चल रहे हैं, लेकिन चंगेज खान आके बाहर दरवाजा खट रहा, उन्हें कोई मतलब नहीं, सबको नेस्तनाबूद कर दिया, सबको खत्म कर दिया, सब उसके अंदर बैठे हुए, उसके अंदर लगे हुए। आज भी हम देखें तो उसी में लगे हुए हैं कि ये चीज क्या, वो सिर्फ कोई अल्लाह को बेटा करार दे रहा है, कोई शिर्क कर रहा है, उसको हमको छोड़कर सिर्फ उन चीजों में लगे हुए हैं जिससे कोई फायदा नहीं, कि वो आदमी अगर नमाज ऐसी पढ़ भी लेगा जिस नमाजों के लिए हम लड़ रहे हैं, वो ऐसा कर भी लेगा तो क्या वो जन्नत में चला जाएगा, क्या हम क्या जवाब देंगे, तुमको हिदायत देती तो सिर्फ क्या इसीलिए हम बैठे हुए। तो हमको समझने की जरूरत है, हम अपने उसमें मुतमईन होकर ना बैठ जाए कि बस हम हक पर है। वो अल्लाह ने कुरान में खुद पहले से ही वाजे कर दिया कि हर जमात अपने लिए समझ के बैठी कि हम हक पर है और उसी के अंदर हम मुतमईन है। तो यह कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूरा को एक तिहाई कुरान ऐसे ही करार नहीं दिया कि ये सूरा एक तिहाई कुरान है। तो ये है कि हमको दर्द मंदी होनी चाहिए कि अल्लाह को लोग ऐसा कहे तो हम उसके लिए जो दावत तबलीग करें, लोगों तक हम पहुंचे, नहीं तो फिर लोग कहां कहां तक भी पहुंच रहे हैं, कुछ भी वो कर रहे हैं, सब चीज़ों को लोग ये चीज़ें कर रहे हैं और अल्लाह के साथ में शरीक कर रहे हैं। तो हमें चाहिए कि हम कम से कम उठें इसके लिए, जो हो सकता है जिस तरीके हो सकता है तो हम लोगों को मैसेज को पहुँचाएँ, वो आम करें, अपने अपने में ना बैठे, सिर्फ हमारे काम धंधा, हमारे बीवी, हमारे बच्चे और हमारी जमात, हमारी नमाज और हम, बस पूछा जाना है आपसे कि आपको जब हक दिया गया था, हिदायत दी गई थी, तुमको बताया गया था अखलाक के साथ में, माज इब्ने जमल रज़ियल्लाहु अन्हु जब यमन जा रहे थे, अल्लाह के रसूल सल्लम से उन्होंने कहा कि जाओ तुम यमन इस्लाम की दावत के लिए, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम जाओ, लेकिन हो सकता है कि तुम जब वापस आओ तो हमारी मुलाकात ना हो। तो माज इब्ने जबल रज़ियल्लाहु अन्हु उनका वो रुक गए कि नहीं अल्लाह के रसूल, आप ऐसी बात कहेंगे मैं जाऊँगा कैसे, बोले नहीं इस्लाम ईमान ये है कि उसकी दावत वल्लाह है कि लोगों को बताया जाए, उसकी दावत दी जाए। तो जब उन्होंने अपना पैर रकाब पर रखा घोड़े की, वो फिर कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लम आप अगर ऐसा कह रहे हैं कि आइंदा मुलाकात ना हो तो मुझे कुछ नसीहत कीजिए, तो अल्लाह के रसूल सल्लम ने कहा कि जाना और लोगों को दावत देना कि वो अल्लाह एक है, वो कबूल कर ले तो नमाज के लिए कहना, वो कबूल कर ले तो जकात के लिए कहना। एक दूसरी हदीस में आता है कि वहाँ पर कहा कि लोगों से कहना जाओ और लोगों पर सख्ती ना करना, नरम दिली उनके साथ में करना, उनके साथ अच्छे अखलाक का मामला रखना। तो अखलाक के साथ भी हमको काम करना है, सिर्फ ये कि सिर्फ मुनाजरेबाजी और इन चीज़ों से कुछ नहीं होना। वही चीज़ आज जो उस वक्त हुआ जब पूरे इस्लाम का गलबा था दुनिया के अंदर और वो मुनाजरेबाजी में लगे थे, वो पूरी दुनिया उन पर उलट गई, आज भी वही हो रहा है कि हम मुनाजरेबाजी में लगे, लोग हमारे दरवाजे खटखटा रहे हैं वापस, फिर से वही दौर फिर आ चुका है और हम मुनाजरेबाजी के अंदर अंदर लगे हुए हैं। तो ये चीज़ें हमारे को ले डूबी दी। तो आज जो तो कलमे जो हम पढ़ते हैं तो उस तकाजे को समझें और उसकी बात जो तकाजे हैं उस तक लोगों तक हम पहुँचाएँ जो लोग आज गाफिल हैं। तो उस तक हमें ज़रूर चाहिए कि हम जो भी हमसे ताकत बन सकती है, जिस भी तरीके से हो सकती है, तो हम लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करें। आखिर में अल्लाह से दुआ है कि जो कुछ कहा और सुना गया उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह जब तक जिंदा रखे ईमान इस्लाम पे जिंदा रखे, अल्लाह जब मौत दे साल में मौत दे, अल्लाह हमसे राजी हो, अल्लाह से राजी हो। आखिर दावाना अलहमदिल्ला रबीआलमी।